तो हेलो फ्रेंड, आज आपको दिखाएंगे जो डिस्कवर 100 सीसी बाइक है। उसमें क्या होता है कि सेल्फ मारने के बाद उल्टा में आवाज हो रहा बहुत ज्यादा। तो क्या चीज का आवाज हो रहा है आपको दिखा देता हूँ। अब देख सकते हैं कैसा आवाज आ रहा है, मतलब कि रिंग होता है तो खराब हो गया। चलो खोल के से इसको सही करते हैं। अब देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पर जो इसका रोलर बेरिंग होता है और स्प्रिंग होता है, ये खत्म तो पूरा ही सब तो एकदम टूट गया है। तो टूट गया है तो इसको नया लगाना है। इसका किट मिलता है दोस्तों। चलो किट लगाते हैं हम। तो दोस्तों, अगर ऐसा प्रॉब्लम आ जाए तो आपको इसका किट मिलता है मार्केट में। ठीक है, तो इसको किट को लगाना है। लगाने के बाद आपको सेल्फ सही आपका काम करेगा। तो इसको कैसे लगाना है, चलिए। पेचकस से, जो पेचकस होता है उससे हल्का से चापना है। चाप के उसको ऐसे लगा देना है। लग गया। इसी तरह आपको पूरा चाप चाप पांचों अपने को लगाना है इसे पे कि खेल रहा है कि नहीं। ठीक है। तो इसी तरह दोस्तों, जो पांचों होता है, रोलर बेरिंग और स्प्रिंग और बूस, इसको पांचों को सही से इसी किस्म का लगाना है। लगाने के बाद आपको इस वाला फिलियम सेटिंग करना है। ठीक है, तो चलो इसको सेटिंग भी कर देते हैं फिलियम को। जब भी पिनियम लगाना है तो आपको उल्टा घुमाना है। इधर इस साइड घुमाने से क्या होता है कि इसका बढ़िया से सेटिंग हो जाएगा। और आप इस तरह घुमाइएगा तो मैग्नेट को लेके घूमेगा, आपका नहीं लगेगा। ठीक है, इसी तरह लगाना है दोस्तों आपको। अब एक पतला दांत का होता है पिनियम और एक चौड़ा दांत का होता है, मोटा दांत का। आपको किस तरह कौन सा साइड लगाना चाहिए, ये जो है पतला वाला जो ये दांत है उसको फिर अंदर लगाना है आपको। और मोटा वाला जो है पिनियम, इसको आपको इसी तरह लगाना है। ठीक है, हो गया सेटिंग। तो दोस्तों, आपको इसी किस्म का अगर ऐसा प्रॉब्लम आ जाए तो आपको इसी किस्म का आपको सेटिंग करना है और लगाना है। ठीक है, और नेक्स्ट वीडियो के लिए लगे रहिए। जो आपको नया नया वीडियो बढ़िया बढ़िया वीडियो आपको मिल सकता है।